हेलो दोस्तों, आज हम बताते हैं किसी भी एम्पलीफायर में माइक कैसे यूज करें। देखिए, ये हमारा बोया का माइक है और हम इस माइक से अभी आज आपको इस एम्पलीफायर में लगाकर एम्पलीफाई करेंगे ऑडियो को अपनी। देखिए, हमारा बोया का माइक है जो कि हमने ऑनलाइन मंगाया है। 350 रुपये का हमें पड़ा है। आपको प्राइस में कुछ कम ज़्यादा हो सकते हैं। देखिए, हमारा बोया का माइक है और हम सबसे पहले अपने एम्पलीफायर में सप्लाई देंगे। आज हम इस बोया के माइक को कनेक्ट करके दिखाते हैं अभी आपको। बड़ा ही आसान तरीका है, हमारी वीडियो को पूरा देखते रहना। चलिए, हम अपने एम्पलीफायर में सप्लाई देते हैं और हमारे इस एम्पलीफायर में स्पीकर भी लगा हुआ है जो कि हमारा बहुत छोटा सा एम्पलीफायर है। चलिए लेते हैं। देखिए, हमने एम्पलीफायर को लाइट में लगा दिया है और हमारे लाइट आ गई है। चलिए दोस्तों, अब हम अपने माइक को चेक करते हैं। देखिए, इसमें हमारा स्पीकर पहले से लगा हुआ है। इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। माइक लगा कर दिखाते हैं अभी आपको। सुना रही होगी अभी आपको। सुन रही होगी अभी आपको आवाज़। चलिए, अब इस माइक को कनेक्ट करके देखते हैं। ये हमारा किस प्रकार कार्य करता है। चलिए देखिए, इस वाली पिन को हमें इसमें लगा देना है। आवाज़ बढ़ा लेते हैं, थोड़ी सी आवाज़ बढ़ा देते हैं इसमें। चलिए देखिए, अब हम इसको लगा देते हैं इसमें। देखिए, हमने इसमें लगा दी है। देखिए, हेलो हेलो। देखिए, अभी इसमें कोई भी आवाज़ एम्पलीफायर नहीं हो रही है। चलिए देखिए, इस डिवाइस को देखते हैं। इसके पहले देखिए, ये हमारा ऊपर कैमरा लिखा हुआ है, बीच में हमारा ऑफ रहेगा, नीचे हमारा स्मार्टफोन है। यानी कि जब हम इस माइक को स्मार्टफोन में लगाएंगे अपने, तो हमारी ये स्विच जो है ना नीचे करनी पड़ेगी, और जब हम कैमरे में लगाएंगे तो हमारी ये स्विच को आगे के लिए करना होगा। चलिए, इसको आगे के लिए करना होगा क्योंकि हम इसको एम्पलीफायर में प्रयोग कर रहे हैं। चलिए, हमने इसको आगे कर दी है। अब इसकी आवाज़ देखना अभी आप। हेलो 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 हेलो। चलिए, अब हम इस माइक से बोल के दिखाते हैं अभी आपको। देखना अभी, अगर हम इस अपने माइक को आगे के लिए ले जाते हैं स्पीकर के सामने, तो हमारी सीटी की आवाज़ आएगी। चलिए देखते हैं। देखिए, इसमें सीटी की आवाज़ आ रही है। हेलो हेलो हेलो। देखिए, इसमें अभी हम आपको दिखाते हैं बोल के कुछ। हेलो भाई, हेलो माइक टेस्टिंग हेलो दोस्तों, अगर हमारे इस वीडियो में आपको कुछ भी थोड़ी सी नॉलेज मिली हो तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, थैंक यू।